बंजारे ने कुत्ता गिरवी रखा क्योंकि और कोई चीज नहीं थी सेठ ने कुत्ते को मुक्त क्यों कर दिया तो कुत्ते ने शुद्ध समेत रुपये लौटा दिए थे बंजारे ने कुत्ते को क्यों मार दिया गलत हुई थी जो एमी तो भूल बंजा बंजोर बंजारे ने बरबर बंजारा फुट फुट कर रोने लगा क्योंकि अपनी गलती पर पछतावा हो रहा था प्रश्न एक बार निम्नलिखित वाक्य कौन किसे कहता है लिखिए मैंने व्यापार में सब कुछ खो दिया है ये वाक्य लाखा सेठ से कहता है तुम्हारे पास ये कुत्ता है ये वाक्य सेठ लाखा से कह रहे हैं तुम मुक्त हो ये वाक्य सेठ कुत्ते से कह रहे हैं कुत्ते ने मेरी जबान काट ली ये वाक्य लाखा अपने आप से कह रहे हैं बजान काट ली तो ये वाक्य लाखा अपने आप से कह रहे हैं प्रश्न एक घटनाओं के सही क्रम कोष्ट में लिखिए बराबर तो पहला एक बंजारा था उसके पास एक वफादार कुत्ता था बंजारा व्यापार में मार खा गया बंजारे ने कुत्ते को सेठ के पास गिरवी रख दिया चोरी का माल वापस लाने में सेठ के कुत्ते ने मदद की सेठ ने कुत्ते को मुक्त करके उसके मालिक के पास वापस भेज दिया बंजारे ने सोचा कि कुत्ते ने मेरी जबान काट ली कुत्ते की समाधि आज भी राजनपुर तालाब में के किनारे है विद्यार्थी मित्रों आते तुम्हारे धोर सात

સ્વાધ્યા અભ્યાસની સમજૂતીના વિડીયો વિષય પેપરો જુદા જિલ્લા પ્રમાણે ડાઉનલોડ કરી ઓપન કરશો મમ્મી પપ્પાના મોબાઈલ નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી કરો આ પેજમાં પેઇડ કોર્સમાં તમારી પીડીએફ મળી જશે એક્ઝામ પેપરમાં પેપરો ત્રણ થી બારમાં ત્રણ થી બાર ધોરણના વિડીયો એમાં તમારું ધોરણ પસંદ કરી વિષય પસંદ કરી પાઠવા વિડીયો જોઈ શકશો ओके okay, आगे प्रश्न बे निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के सही विकल्प चुनकर बॉक्स में खर, आ, राइट का निशान कीजिए मनुष्य की विशेषता उसके चरित्र में है चरित्र में कौन कौन से गुण आते हैं विनय और उदारता रावण निंदनीय था क्योंकि वह बुरे कर्म करता था शब्द समूह की गलत जोड़ है अनादर करने योग्य पूजनीय पर्यायवाची शब्द की गलत जोड़े वचन विनय विलोम शब्द की सही जोड़े अधिक कम विनय शब्द का सही अर्थ नहीं है नम्रता लालच शब्द का गलत पर्यायवाची शब्द है लोभ गुण शब्द का विपरीतार्थक शब्द है अवगुण आग निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर कहानी लिखिए किसी गांव में एक औरत को एक लड़का हुआ था संयोग से उसे नेवले का एक बच्चा भी मिला था और वह उसे भी पालने लगी नेवला उस बच्चे के साथ ही खेलता था लेकिन वह महिला हमेशा इस बात को को लेकर आशंकित रहती थी, थी कि नेवला उसके बच्चों को कोई नुकसान न पहुंचा दे वह अपने बच्चे को कभी अकेला नहीं छोड़ती थी लेकिन एक दिन किसी काम से उसे कहीं जाना पड़ा और बच्चा घर में अकेला रह गया जब वह महिला बाहर थी तब नेवला उस बच्चे के पास ही बैठा रहा अचानक एक काला नाग उस बच्चे के नजदीक आया बच्चे को बचाने के लिए नेवले ने नाक से लड़ाई शुरू कर दी काफी देर लड़ने के बाद नेवले ने उस नाक को मार दिया जब वह वा औरत वापस आई तो उसने नेवले के मुंह को खून से सना देखा यह देखकर उसे तो ए, जैसे पता चला कि नेवले ने उस बच्चे को मार डाला तो उसने जैसे पाला मार गया और उसने सोचा कि नेवले ने उस बच्चे को मार दिया है बिजली की तेजी से उसने एक पत्थर उठाया और नेवले को मार दिया उसके बाद जब वो अपने घर के अंदर गई तो उसे अपनी गलती का एहसास हुआ उसे अपने किए पर पछतावा हो रहा था लेकिन अब तक बहुत देर हो चुकी थी इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि किसी परिस्थिति में तुरंत प्रतिक्रिया करने के बजाय हमें धीरे काम लेकर उसके कारण और परिणाम का पता लगाना चाहिए अगर जो ये प्रश्न चारो प्रश्नों के उत्तर लिखिए रात के समय कुत्ता पड़ाव की रखवाली कैसे करता था जो मित्र तो वीडियो मोटो बन चले तुम तो वीडियो पोस्ट कर लिखी सेठ के पास क्यों गिड़गिड़ाने लगा તો લાખા કો પૈસે ની સખ્ત જરૂરત કે સામે ગીડાને લગા સેટ ને બંજારે શરત રખી સેટ ને પછતાય બરોબર જો મિત્રો આ કરીને તમને એટલા માટે જ આપ્યું છે કે જેથી કરીને તમને વાંચવામાં એકદમ સરળતા રહે અને કોઈ ભૂલ ન પડે બરોબર આમાંથી ને જ ઘણા ખરા સવાલ પરીક્ષાની અંદર પૂછાતા હોય છે બંજારે સમાધિ ક્યો બનાવી તો બંજારે આપણી ગલતી કા પ્રાયશ્ચિત કરને કે કરવા સમાધિ બનવાય प्रश्न चार ब प्रश्नों के उत्तर लिखिए सच्ची सद्रांजलि देने के लिए समाधि के अलावा और क्या-क्या कर सकते हैं आप इस कहानी को और कौन-कौन से शीर्षक देना चाहिए तो आपेला वीडियो पोस्ट करिने लखी सको अथवा तो आनी पीडीएफ तुम्हारे सॉल्यूशन साथीनी ज्योति हुई तो क्या थी मुकी सको तो एप्लीकेशन माथे तुम्हें मिलवी सक्सो कुत्ते को वफादार प्राणी क्यों कहा गया है जोतू बिना सोच समझे काम करने से क्या हानि होती है विद्यार्थी मित्रों तुमने जवाब बिना गलती के डांट पड़े तो आपको कैसा लगेगा इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है प्रश्न पांच शब्द को उचित क्रम में रखकर वाक्य फिर से लिखिए इधर लाखा ने भी व्यापार में खूब रुपया कमाया मैं आपकी पूरी रकम शुद्ध समेत एक साल में ही चुका दूंगा तुम इसे ही जमानत के रूप में दे दो सेठ की खुशी का कोई पार नहीं था खुश होकर मैंने स्वयं उसे मुक्त किया है कुत्ता सेठ की धोती पकड़ आगे खींचने लगा चलो विद्यार्थी मित्रों तुमने शब्द मित्र बना छे के पास एक सुंदर कुत्ता था मेरी जबान पर विश्वास रखे और रुपये मैं आपकी पूरी रकम शुद्ध समेत एक साल में ही चुका दूंगा कुत्ते ने चोरों का पीछा किया कुत्ते की वफादारी पर वह मुग्ध हो गया खुश होकर मैंने स्वयं उसे मुक्त किया है गलत पर्यायवाची शब्द

हक्का बक्का रह जाना दंग रह जाना आंख फटना दांतों तले उंगली दबाना कलेजा थक से हो जाना मुंह देखते रह जाना फूटी कोड़ी न होना कानी कोडी न होना, कफन की कोड़ी न होना फुट फुट कर रोना जोर जोर से रोना हिचकी बंधना रसातल पहुंचना मर मरकर रोना आठ आठ आंसू रोना मुहावरों का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए कोई चारा न होना कोई उपाय न होना कोई रास्ता न होना कर्ज लेने के सिवाय गुप्ता जी के लिए और कोई चारा नहीं था हृदय हिला देना मार खा जाना, आओ देखा जबान काट लेना, डाका डालना। प्रश्न सात उदाहरण के अनुसार रेखांकित शब्द का लिंग परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए बेटा गा रहा है बेटी गा रही है लड़का बगीचे में खेल रहा है कुत्ता भोंक रहा है तो भी कपड़े धो रहे हैं घोड़ी दौड़ रही है चाची बाजार जा रही है बंजारा नाच रहा है सात ब कोष्टक से लिंग आधारित शब्दों की जोड़ मिलाए और उदाहरण के अनुसार उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए चूहा चूहिया चूहा दुम दबाकर भागा चूहिया दुम दबाकर भागी गद्दा गद्दी गद्दे ने उसको लात मारी गद्दी ने उसको लात मारी बाघ बाघिन जंगल में आज मैंने बाघ देखा जंगल में आज मैंने बाघिन देखी चौधरी चौधरायन चौधरी गांव का मुखिया होता है चौधरायन चौधरी की पत्नी है मोर मोरनी मोर बारिश में नाचता है मोरनी बारिश में नाचती है राजा रानी स्वामी स्वामीनी चलो रेखांकित वाक्यों में से व्यक्तिवाचक संज्ञा को पहचान कर रेखांकित कीजिए और उसका जातिवाचक संज्ञा युक्त वाक्य बनाइए भरत गांव जा रहा है लड़का गांव जा रहा है नर्मदा सबको पानी देती है नदी सबको पानी देती है हिमालय बहुत ऊंचा है पर्वत बहुत ऊंचा है दमयंती गा रही है लड़की गा रही है गुलाब सुंदर है फूल सुंदर है बरगद हरा भरा है पेड़ हरा भरा है उदाहरण के अनुसार जाति वाचक संज्ञा शब्दों के आधार पर दो दो व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द किताब रामायण महाभारत शहर सूरत वापी पहाड़ गिरनार हिमालय लड़की चिनल प्रियंका देश भारत अमेरिका, फल आम सेब, मीठा हलवा खीर उदाहरण के अनुसार व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्दों के आधार पर जातिवाचक संज्ञा शब्द लिखिये बैंगन आलू सब्जी गेहूं चावल अनाज पायल कंगन गहने रामकृष्ण भगवान उत्तर दक्षिण दिशा आंख कान अंग थाली चम्मच बर्तन रेखांकित संज्ञा के प्रकार लिखे बंदर उछल रहा है जातिवाचक संज्ञा ताजमहल बहुत सुंदर है व्यक्तिवाचक संज्ञा मनुष्य महान बन सकता है जातिवाचक संज्ञा छात्र पढ़ रहे हैं जातिवाचक संज्ञा रामू बाजार जा रहा है व्यक्तिवाचक संज्ञा चलो सही विकल्प चुनकर बॉक्स में खरा का निशान कीजिए शब्द कस का सही क्रम है कनक कंचन क्षमा ज्ञान शब्द कोश का सही क्रम है क्षण जंगल चपक झंडा शब्द कोश के क्रम में तीसरे स्थान पर होना शब्द कोश के क्रम से दूसरे स्थान पर होना नाराज नव नीचे दिए गए शब्दों के बाद तुरंत आने वाले शब्दों और उसका अर्थ शब्द कोश में से ढूंढकर कोष्टक में लिखिए क्षमा क्षमाए ज्ञान ज्ञानेन्द्रियन आंग, आंगनबाड़ी श्रमिक श्रमिकावर्त शब्द क्षमा करने की क्रिया या भाव ज्ञान करने वाली इंद्रिया बालवाड़ी तीसुआ कर्मचारियों की उपस्थिति का बदलाव अपनी राय लिखिए पशु पक्षियों को पिंजर में बंद करना चाहिए या नहीं क्यों तो हैं, छे। किसी भी जानवर को मारना सताना जख्मी कर देना उचित है या अनुचित तर्क संगत अपनी राय दीजिए प्रश्नों के उत्तर दीजिए आपने कभी किसी पशु की रक्षा के लिए प्रार्थना की है यदि हा तो उस घटना को लिखिए पशु पक्षियों की असाधारण दोस्ती की सच्ची घटनाओं को पढ़कर अपने मन में आने वाले विचारों को लिखिए क्या ऐसी कोई घटना आपके साथ हुई है जिसके आपके मन में प्रायश्चित का भाव जगा हो अगर हाँ तो उसके बारे में लिखिए तो विद्यार्थी मित्रों आ रीते स्व अध्ययन जो पोथी पोथी बराबर एना संपूर्ण सोल्यूशन पीडीएफ है પછી અન્ય વિડીયો છે આ બધું જ તમને આપણી એપ્લિકેશનમાંથી મળી જશે તો તમારા મિત્રો દોસ્તોને જાણ કરો ચેનલમાં ન હોય ચેનલ સબસ્ક્રાઇબ કરો તો અહીં સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત